अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू द सेकेंड वीडियो फ्रॉम बर्बरी गोट फार्म। तो दोस्तों आज हमारे फार्म से कुछ बकरियां सेल आउट हुई है बर्बरी गोट फार्म से, जिसको रन करते हैं मोहम्मद मोनू कुरैशी साहब एंड राहिल कुरैशी। और ये बकरियां काफ़ी दूर से ये मेहमान आए हमारे पास ख़ास तौर पे, और इन्होंने सिरोही नस्ल की बकरियां ली है। हम लोग बकरियां बाद में दिखाएंगे आपको, और पहले इनसे जानकारी ले लेते हैं इनको हमारा मालूम कैसे पड़ा और किस तरीके से हमारा इनसे संपर्क हुआ। और बकरी ये लेके जा रहे हैं अपनी पसंद से, कैसी इनकी बकरी देखेंगे वो लास्ट में हम लोग। पहले पूछते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम भाई। और खैरियत है? बढ़िया भाई। सबसे पहले आप अपना नाम बताएं और जगह का नाम बताएं। मेरा नाम है राशिद। थोड़ा तेज़ बोलें आप। राशिद। राशिद भाई, कहाँ से हैं आप? भाई यूपी से। यूपी में कहाँ से हैं आप? यूपी बरेली उमरिया। उमरिया गांव है। उमरिया गाँव है। और आपको हमारे बारे में कैसा लगा? बढ़िया भाई बढ़िया। और कितने लोग हैं आप? हम 4-5 लोग हैं भाई। 4-5 लोग आए हैं। और कितनी बकरियां आपने ली है और कौन सी नस्ल की ली है? 3 बकरी ली है और सिरोही नस्ल की ली है भाई। तो बकरियां हम लोग दिखा देते हैं आपको, देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी में। ये अपनी गाड़ी से आए हैं बरेली से, बरेली आला हजरत। बरेली शरीफ सरकार। तो दोस्तों ये इनके पापा हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम ड्राइवर साहब। वालेकुम सलाम। और कैसे? तो आप लोग पहले नाम बताएं अपना। निजामुद्दीन अच्छा, और आप कहाँ से हैं? बरेली बरेली से हैं। आप अपना बताइए ज़रा जनाब। कुंदन कुंदन जी, बरेली आपसे हमारी फ़ोन पे बात हुई थी, तो आपको हमारे बारे में कैसे मालूम पड़ा कि यहाँ पर फार्म है? किस तरीके से आपको संपर्क हुआ? हमारा नंबर कैसे मिला? पहले ये बताएं। नंबर लोगों तक संदेश पहुँचाना चाहते हैं हम लोग। यूट्यूब से पता चला था। यूट्यूब से आपने हमारा वीडियो देखा। हमारा व्यवहार कैसा लगा पहले आपको? व्यवहार बहुत बढ़िया लगा। और आने में कोई परेशानी यहाँ कोई पर? परेशानी नहीं। अगर कोई नया किसान आना चाहते हैं तो आप उसको क्या संदेश देना चाहेंगे? बहुत बढ़िया। तो नए किसान यहाँ पर आए। और बकरी आपने कौन सी नस्ल के लिए पहले ये बताएं। बकरी सिरोही नस्ल की कितनी बकरी ली है? 3 बकरी ली है इन्होंने। और कितने में सौदा हुआ आपका? हमने बनवाया सौदा 45,000 में दी। 45,000 में इन्होंने बड़ी बकरियाँ ली हैं, बड़े फ्रेम की माशाल्लाह से। और ये पालने के हिसाब से बकरी लेके जा रहे हैं। तो ठीक है, हम लोग बकरियाँ दिखा देते हैं आपको। पहले ये हमारा बर्बरी गोट फार्म का वीडियो है, आज का लाइव अपडेट है फार्म से माशाल्लाह से। ये 7 फरवरी का वीडियो है हमारा। तो आप लोग इस वीडियो को एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर दोबारा। आप लोग सामने खड़े हो जाओ एक बार, सारे लोग खड़े हो जाओ, आप भी खड़े हो जाओ ड्राइवर साहब। तो लोगों तक क्या संदेश पहुंचाना चाहते हैं आप लोग? यहाँ पर आएँ और हमारा व्यवहार कैसा लगा इसके बारे में एक बार और बोलें आप। बहुत बढ़िया लगा भाई। बहुत बढ़िया लगा भाई आपका। जी जी, ठीक है। थैंक फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आप लोग अपना ख्याल रखें। फिर मिलते हैं धमाके के साथ। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।